क्या आपने कभी सोचा है कि एक कौवा अपनी मर्जी से खुद को क्यों चींटियों से कटवाता है? दरअसल अल्लाह ने हर मखलूक को एक मकसद के साथ बनाया है। जब कौवे को लगता है कि उसके पंखों में कीड़े या पैरासाइट्स आ गए हैं, तो वो चींटियों के घर पहुंचता है और उन्हें डिस्टर्ब करने लगता है। तब चींटियां उसे काटती हैं और फार्मिक एसिड छोड़ती हैं। इस एसिड से कौवे के पंखों में लगे सारे पैरासाइट्स मर जाते हैं और यह उसके लिए एक नेचुरल पेस्टिसाइड का काम करता है। इसीलिए हर कौवा समय समय पर चींटियों के सर्विस सेंटर जाकर अपनी बॉडी की सर्विस करवाता है। यही है अल्लाह की कुदरत, जहाँ हर मखलूक एक दूसरे की मदद के लिए बनाई गई है।